हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को स्वागत है फिर से हमारे न्यू ब्लॉग वीडियो में। उम्मीद करते हैं कि सभी को अच्छे होंगे। हम लोग भी बिल्कुल अच्छे हैं। और सुबह सुबह भी परीक पापा देख सकते हैं क्या लेकर आ गए हैं। मटन, देसी मटन देख सकते हैं। आज हमारे घर में बनेगा पूरा देसी मटन। तो चलिए फटाफट इसको बनाते हैं। बाहर मेरा देख सकते हैं लकड़ी का चूल्हा धर रहा है, तो जल्दी से अभी लकड़ी का चूल्हा हम बनाते हैं इसको। देख सकते हैं पूरा काफी अच्छा लग रहा है देखने में। देखिए, चलिए इसको बनाते हैं पूरा देसी अंदाज में लकड़ी का चूल्हा में। देख सकते हैं भुना गया है। फटाफट बनाते हैं। देख सकते हैं अब नया साल भी पहुंचने वाला है, तो हम लोग पुराना साल में खा ले रहे हैं पहले एक बार मटन। देख सकते हैं बहुत दिन के बाद बन रहा है मेरा घर में। कहीं परीक पापा को जो है तो पत्थरी था, आप लोग को बताए थे। अभी तेल मसाला सब कुछ बंद कर दिए थे, तो अभी है तो फर्स्ट बार हमको लगता है 1 महीना के बाद मेरा घर में बन रहा है। हम देख सकते हैं। चलिए फटाफट अब पीसते हैं मसाला, तब तक इधर भुजा रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों मेरा मसाला रेडी है। बिल्कुल हल्का मसाला पीस रहे हैं। देख सकते हैं 5-6 ठो लहसुन डाले हैं। और अंशुक पापा को भी तेल मसाला ज़्यादा खाना नहीं है, तो इसीलिए इसको सिलौट में पीस रहे हैं। और देखिए खड़ा हल्दी है। तो चलिए फटाफट इसको पीस लेते हैं, उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं मेरा चिकन कैसा बनता है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए फटाफट इसको पीस लेते हैं। सकते हैं दोस्तों मेरा मसाला पीस के पूरा रेडी हो चुका है। तो देखिए पूरा गोट्टा वाला हल्दी डाले थे, तो काफी एकदम पूरा पीला पीला एकदम मस्त हो गया है। पहले आदमी गोट्टा हल्दी पीसता था, लेकिन अब पाउडर वाला। लेकिन गोट्टा हल्दी का कमाल कुछ अलग है। देखिए, चलिए फटाफट इसका मैं डालती हूँ मसाला। देख सकते हैं दोस्तों मेरा पूरा भुंजा के रेडी है। तो मसाला डालते हैं और फटाक से। और अंशुक पास का खा रहा है, दिखा दो। तो देख सकते हैं अंशुक पास का चीज है। अंशुक अंशुक पास पूरा कान देखिए पका दिए है इसका पापा कान को। तो अभी खाने के लिए खा दो अंशु, ठीक लगता है? चलो खा। तो देख सकते हैं अंशु अभी पूरा पका लिया है इसको आग में। और बाप रे, चिकन मटन बन रहा है हम लोग घर में सुबह सुबह। और है कि चिकन मटन खाएंगे, पुराना साल मनाएंगे। देख सकते हैं पुराना साल मनाने वाले लोगों को काटे की जिसको जिसको चिकन मटन खाना है नया साल में तो खाएंगे ही, पर पुराना साल भी हम लोग मना ले रहे हैं पूरा हैप्पी हैप्पी। मजा आया खाने में? इधर खा। सकते हैं दोस्तों हम लोग को बन के रेडी है। अब खाने के लिए पूरा तैयार हो गए हैं। टेस्टी कुछ दूसरा लगा। मजा आ गया ना? पर हम लोग 2024 लास्ट हैप्पी हैप्पी मना ले रहे हैं। अब नया साल में फिर बनेगा एक बार। हैप्पी हैप्पी टू यू। परी को देखिए इधर खा रही। मजा आया परी? तो आई होप आज के वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे इसी तरह प्यार भरा वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।